हिजिंग साउंड क्या होता है? हिजिंग साउंड से मतलब क्या है? हिजिंग साउंड से मतलब है अ प्रोलॉन्ग साउंड ऑफ एस। प्रोलॉन्ग साउंड ऑफ एस का मतलब है ऐसी आवाज़, ठीक है, जैसे प्रेशर कुकर से आवाज़ आती है या फिर जैसी स्नेक की आवाज़ होती है। अगर वर्ड्स ऐसी साउंड में एंड हो रहे हैं तो हम वहाँ पर सिर्फ एपोस्ट्रोफ यूज़ करेंगे, एस नहीं लगाएंगे। जैसे एग्जाम्पल से समझते हैं, तो आप इन वर्ड्स की प्रोनाउंसिएशन देखिए, जस्टिस, ठीक है, कंसाइंस, जीसस, गुडनेस, सबके पीछे ऐसी आवाज़ आ रही है जैसे प्रेशर कुकर से आवाज़ आती है, ठीक है। तो जब भी वर्ड्स हिजिंग साउंड में एंड होंगे तो वहाँ पे हम सिर्फ क्या यूज़ करेंगे? एपोस्ट्रोफी।